Hello friends, welcome back to KiCo. So in the last lecture we discussed about the first part of Himalayan mountains. So हमारा जो एक important physiographical division है, that is Himalayan mountains. तो उसका हमने सबसे जो greater Himalayan part था, उसको हमने discuss किया था. Now we'll be discussing two more parts of Himalayan mountain ranges as far as its descent from topmost level to bottommost level is concerned. तो basically Himalayan ranges का division दो types है. एक तो वर्टिकली जो कि सबसे ऊपर ग्रेटर हिमालयस, फिर मिडिल हिमालयस और फिर लेसर हिमालयस, और एक हॉरिजॉन्टली भी है, उसको हम बाद में डिस्कस करेंगे. तो सो वर्टिकली लेट अस टॉक अबाउट द सेकंड रेंज ऑफ हिमालयन माउंटेन रेंजेस, एंड दैट इज रेंज टू द साउथ ऑफ द हिमाद्री. हिमाद्री यानी कि जो सबसे टॉप मोस्ट वाला पार्ट है, जिसमें अलग अलग ग्लेशियर्स हैं, सियाचिन ग्लेशियर है या फिर गंगोत्री ग्लेशियर है, यमुनोत्री ग्लेशियर है, उसके नीचे वी हैव हिमाचल और लेसर हिमालयस. So this range is known as Himachal or Lesser Himalayas. So most of the tourist places, most of the hill stations in fact lie in this very range. It is the most rugged mountain system. This Middle Himalayas or the Lesser Himalayas are most rugged mountain system. And it is composed of highly compressed and altered rocks. The rock, rocks that is forming this very part of Himalayan mountain range, it is altered and highly compressed rocks. They have very high density. If we talk about altitude, कि कितना height से अलग-अलग peaks किया, फिर average height उस पूरे range की क्या है, तो it varies from 3,700 meters to 4,500 meters. So it is a little bit lesser than that we see that we have seen in greater part of Himalayas. और जो हमारे ज़्यादातर हिल स्टेशंस हैं, चाहे वो मसूरी हो, शिमला हो, कुल्लू हो, मनाली हो या फिर नैनीताल हो, तो इस तरीके की जो ये हिल स्टेशंस हैं, ये सारे के सारे यहाँ पे इसी रेंज में पाए जाते हैं. नाउ एवरेज विड्थ इफ वी टॉक अबाउट, तो ये है लगभग 50 किलोमीटर, 50 किलोमीटर तक की विड्थ में ये फैला हुआ है. एंड इट हैज थ्री वन ऑफ द मोस्ट प्रोमिनेंट रेंजेस. फर्स्ट वन इज पीर पंजाल रेंज, विच इज द लॉन्गेस्ट रेंज ऑफ द हिमालयन माउंटेन रेंजेस ओवरऑल. Then we have Dholadhar range and Mahabharat range. This Peer Panjal range, it covers the Pakistan occupied Kashmir wala part jo hai wo, then Indian state of Jammu and Kashmir as well as Himachal Pradesh. So yahan pe mainly ye Peer Panjal range pai jati hai. Isme alag alag passes hai, chahe wo Banihal pass ho, chahe wo Rohtang pass ho, to is tarike ke alag alag jo passes hai, these passes lie in Peer Panjal range. Jo puri ki puri Kashmir valley hai hamari, that also lies in this range. Then we have Dholadhar range. Dholadhar range, it mainly comprises in the Indian state of Himachal Pradesh, jo Kullu valley aur Manali valley hai, wahan pe ye Dholadhar range pai jati. Then we have Mahabharat range. Mahabharat range is basically mainly it is found in the country of Nepal. To jo Nepal ka jo Himalaya hai, Nepal Himalaya hai, in that very range we have महाभारत रेंज. नाउ ये कश्मीर वैली, जैसे कि हमने भी डिस्कस किया, देन कांगड़ा वैली विच इज इन हिमाचल प्रदेश, कश्मीर वैली इज ऑब्वियसली इन जम्मू एंड कश्मीर यूनियन टेरिटरी, देन वी हैव कुल्लू वैलीज, है ना, मनाली वैली. तो ये जो सारी की सारी वैलीज हैं, ये कहां पे पाई जाती हैं, दीज लाई इन द हिमाचल रेंज और लेसर हिमालयस. नाउ एज वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड कि देर आर लॉट ऑफ हिल स्टेशन, देर आर नंबर ऑफ हिल स्टेशन, इन फैक्ट most of the hill stations that India have in the Himalayan mountain ranges, तो वो सारे के सारे इसी रेंज में या हिमाचल रेंज में पाए जाते हैं. चाहे वो हिमाचल प्रदेश के अलग अलग हिल स्टेशन हो, चाहे वो जम्मू एंड कश्मीर यूनियन टेरिटरी के हिल स्टेशन हो, और दे मे बी फ्रॉम द लद्दाख रीजन, और दे मे बी फ्रॉम द उत्तराखंड रीजन, बोथ कुमायूं एंड द पिथौरागढ़ जो वहाँ पे रीजन है. और साथ ही साथ यहाँ पे हमने देखा नेपाल के अलग अलग जो हिल स्टेशंस हैं, तो ये सारे हिल स्टेशंस इसी वैली में, इसी रेंज में ऑफ लेसर हिमालयस में पाए जाते हैं. फिर जो सबसे नीचे का पार्ट है हिमालयन माउंटेन रेंज का, जैसे कि हमने देखा सबसे ऊपर वी हैव ग्रेटर हिमालयस, देन वी हैव लेसर हिमालयस और हिमाचल, देन इन द लास्ट और द मोस्ट साउथ वन पार्ट, साउथ मोस्ट पार्ट, इट इज नोन एज शिवालिक्स. और तो हमने देखा सबसे नॉर्थ में या सबसे टॉप में कौन सा हिमालय है, ग्रेटर हिमालयस, फिर उसके साउथ में है लेसर हिमालयस, एंड देन फर्दर साउथ टू द लेसर हिमालयस इज द शिवालिक रेंज. तो ये सबसे नीचे वाला जो पार्ट है, दैट इज शिवालिक रेंज. इट इज मिक्स ऑफ प्लेन्स एज वेल एज स्मॉल हिल्स और हिली एरियाज.
तो ये बहुत ज्यादा, इसकी ऑल्टीट्यूड भी बहुत ज्यादा नहीं है, विड्थ भी उस हिसाब से ज्यादा नहीं है, और हम यहाँ पे देख सकते हैं कि थोड़ा सा प्लेन वाला एरिया भी यहाँ पे मिक्स हो जाता है. तो बेसिकली जो पार्ट हिमालयन माउंटेन रेंजेस का, द पार्ट विच कनेक्ट्स द नॉर्दर्न प्लेन्स एंड द हिमालयन माउंटेन रेंजेस इज दिस शिवालिक रेंज. देन इफ यू टॉक अबाउट एल्टीट्यूड, यानी कि हाइट जो है, एवरेज हाइट, इट इज फ्रॉम 900 टू 1100 मीटर्स. तो ये काफी कम है एज कंपेयर टू द लेसर हिमालयस और द ग्रेटर हिमालयस. ग्रेटर हिमालयस में हमने देखा द एवरेज विड्थ व्हाट वाज 6000 मीटर्स. Similarly, in the Himachal range, it is 3,700 to 4,500. So, on an average, it could be treated as like 4,000 meters. And it is 1/4 of this 4,000 meter. It means around, on an average, 1,000 meter. So, 1,000 meter hi hai iski average height. Width ke agar hum baat kare ho, it is around 10 to 50 kilometers varying from area to area. For example, if we talk about states like Himachal Pradesh and Uttarakhand, to wahan pe shivaliks ka jo width hai, that is as greater as 50 kilometers. And if we talk about the states like Arunachal Pradesh, to wahan pe yahi width, it is as less as 10 kilometers also. Then it is comprised of unconsolidated sediments. Jo unconsolidated sediments hai, theek hai, wo jo ki rivers, jitni bhi Himalayan rivers hai, when they flow down from top of the Himalayas or middle of the Himalayas to the towards the bottom of it and then further to the northern plains, so they bring with them lot of sediments, lot of rocks, and those rocks continuously get deposited. As we know ki ye jo rivers hain, they are millions of years old, hai na, ya fir hazaron saal ya lakhon saal purani hai. To these rivers, during this course of millions of years, they have brought down with them sediments, and those sediments have been deposited in the bottom of the Himalaya, and we can call it as shivaliks. Or जो यहाँ पे हम नीचे देख सकते हैं, जो जमीन है वहां पे, दैट इज बेसिकली थिक ग्रेवल, मेड अप ऑफ थिक ग्रेवल एंड एलुवियम. व्हाट इज एलुवियम? एलुवियम इज अ काइंड ऑफ सॉइल और अ काइंड ऑफ, वी कैन से, स्मॉल पार्टिकल्स विच आर ब्रॉट डाउन बाय द हिमालयन रिवर्स सच एज गंगा, यमुना एंड सतलज, इंदस एक्सेट्रा. तो ये जितनी भी रिवर्स है, घाघरा है, कोसी है, गंडक है, तो ये सारी की सारी रिवर्स अपने साथ जो ये सेडिमेंट्स डिपॉजिट करके लाती हैं, दोज आर नोन एज एल्यूमिनियम, एंड वो थिक ग्रेवल और एल्यूमिनियम का मिलकर के बना हुआ. देन वी कैन ऑल्सो फाइंड दूनस एंड द्वार्स इन दिस वैली, दिस वेरी शिवालिक रेंज. नाउ व्हाट इज दून एंड व्हाट इज द्वार? सो बेसिकली व्हाट हैपेंड फ्रॉम द वेरी एंशिएंट टाइम, जब वहां से नदियां आती थी, तो दे ब्रॉट डाउन विद देम सेडिमेंट्स एंड स्मॉल पार्टिकल्स ऑफ रॉक्स डाउन द वैली. सो धीरे धीरे क्या हुआ, दो सेडिमेंट्स कीप ऑन डिपॉजिटिंग इन डिफरेंट एरियाज, और वहां पे जो वो रिवर का फ्लो है उसको ब्लॉक करने लगे, और धीरे धीरे करके वहां पे कुछ टेम्पररी लेक्स का फॉर्मेशन हुआ. देर वेर सम टेम्पररी लेक्स. तो वो टेम्पररी लेक्स कुछ सालों तक या फिर कुछ हजारों साल तक वहां पे रहे, एंड फिर धीरे धीरे करके वो लेक्स जो है, जब रिवर्स को वहां से फ्लो होने के लिए प्रॉपर एक चैनल मिल गया, और फिर पानी कहीं पे भी डिपॉजिट ना होकर के पूरा का पूरा पानी रिवर्स के साथ में फ्लो होने लगा, रेदर देन द केस ऑफ अर्लियर केस, जैसे कि वहां पे हमने देखा कुछ पानी रुक जाता था एंड इट फॉर्म टेम्पररी लेक्स. तो धीरे धीरे करके वो सारा का सारा पानी डिपॉजिट ना होकर के फ्लो होने लगा, और जो वहां पे सेडिमेंट्स और सेडिमेंटरी रॉक्स और इस तरीके के रॉक्स के थ्रू जो एक बहुत बड़ा प्लेन बना था, तो वो लेक्स जो है वो सूख गए, वो लेक्स पूरी तरीके से सूख गए, और एक बहुत बड़ा प्लेन एरिया विच केप्ट ऑन फॉर्मिंग. तो उन्हीं प्लेन एरियाज को हम बोलते हैं दूंस. दीज आर बेसिकली वैलीज, जहां पे पहले किसी तरीके का एक लेक हुआ करता था, लेकिन लेटर ऑन इट कंटिन्यू टू फ्लो, द वाटर कंटिन्यू टू फ्लो विद द रिवर ओनली, एंड नो लेक वॉज देयर, इट गॉट ड्रेन्ड आउट और ड्रॉट, और फाइनली यहाँ पे दूंस का फॉर्मेशन हुआ. तो वेस्टर्न रीजन में या फिर हिमाचल और उत्तराखंड और नेपाल में इन्हीं को हम दूंस बोलते हैं, और ईस्टर्न रीजन में इन्हीं को हम द्वार्स बोलते हैं. तो दीज आर बेसिकली दूंस एंड द्वार्स. और ये जैसे कि हम इंडिया में आप देख सकते हैं, इनफैक्ट उत्तराखंड में हम देख सकते हैं, देहरादून है या फिर पाटली दून है, कोटली दून है, तो इस तरीके के अलग अलग दूंस हैं जो कि हम देख सकते हैं. व्हाट इज देहरादून? इट इज बेसिकली द कैपिटल ऑफ उत्तराखंड स्टेट, है ना, एंड वेरी फेमस टूरिस्ट प्लेस ऑल्सो. यहाँ पे हम जब मसूरी, जो कि अगेन इट इज इन हिमाचल, तो वहां पे जब हमें जाना होता है तो वी गो थ्रू दिस प्लेस, देहरादून से ही हम होकर के जाते हैं. तो दीज आर दूंस एंड द्वार्स. अब जैसे कि देहरादून की अगर हम बात करें, तो इट्स द वैलीज लेंथ इज अराउंड
70 to 75 kilometers की लेंथ है एंड 15 टू 20 किलोमीटर्स की विड्थ है. तो ये पूरी की पूरी वैली है, दून वैली इसको बोला जाता है. और इट इज फॉर्म्ड, इट हैज बीन फॉर्म्ड, ये ऐसा नहीं है कि इट इज नेचुरल, बट स्टिल इट हैज टेकन अ लॉट ऑफ टाइम टू गेट फॉर्म्ड. फिर उसके बाद इसका डिवीजन, जैसा कि अभी हमने देखा, हिमालयन माउंटेन रेंज का जो डिवीजन है इट इज नॉट ओनली फ्रॉम टॉप टू बॉटम बट ऑल्सो फ्रॉम लेफ्ट टू राइट. सो लेफ्ट मोस्ट पार्ट अगर हम मैप के हिसाब से देखें, और लेफ्ट से राइट की बजाय हम इसको ये बोलें कि वेस्ट से ईस्ट. सो इट स्टार्ट फ्रॉम द वेस्टर्न पार्ट ऑफ इंडिया, और मे बी वी कैन से द नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट ऑफ इंडिया एंड सम पार्ट ऑफ पाकिस्तान, फ्रॉम पाकिस्तान ऑक्युपाइड कश्मीर, एंड इट एक्सटेंड्स टिल द ईस्टर्न मोस्ट पार्ट ऑफ इंडिया राइट फ्रॉम अरुणाचल प्रदेश. देन इट शिफ्ट्स इट्स कोर्स टुवर्ड्स साउथ, और ये ईस्टर्न बाउंड्री ऑफ इंडिया विथ म्यांमार को फॉर्म करता है. तो वहां तक में हम इसको हॉरिजॉन्टली भी अलग अलग रीजन्स में वी कैन डिवाइड इट. हाउ वी कैन डिवाइड इट? इट इज डिमार्केटेड बाई डिफरेंट रिवर वैली. सो बेसिकली लेट अस से दिस इज द कंप्लीट हिमालयन रेंज, यहां से शुरू होकर के एंड इट कीप्स ऑन गोइंग लाइक दिस. लेट अस से दिस इज जम्मू एंड कश्मीर, और मे बी पी ओ के यहां से शुरू होता है, सम पार्ट ऑफ अफगानिस्तान एज वेल, और यहां पे है अरुणाचल प्रदेश. देन लेटर ऑन नीचे यहां पे जाकर के नागालैंड, मणिपुर एंड मिजोरम, एंड दिस इज म्यांमार. तो यहां से हम देख सकते हैं इस पूरे रीजन को हम छोटे छोटे टुकड़ों में इसको डिवाइड कर सकते हैं हाइपोथेटिकली. सो दीज आर द रीजन्स, इस तरीके से हम अलग अलग रीजन्स में डिवाइड कर सकते हैं. नाउ हाउ दिस डिमार्केशन इज डन, दिस इज बेस्ड ऑन द एरिया बिटवीन टू डिफरेंट रिवर वैलीज. जैसे कि हम देख सकते हैं यहां पे सबसे पहले इंदस एंड सतलज रिवर्स है. तो सबसे जो वेस्टर्न मोस्ट रिवर है दैट इज इंदस, और वहीं से हिमालयन रेंजेस में सतलज रिवर है. इंदस रिवर्स फ्लोस थ्रू हिमाचल एंड देन थ्रू जम्मू एंड कश्मीर, देन इट एंटर्स पाकिस्तान ऑक्युपाइड कश्मीर एंड देन फ्लोस थ्रू द पाकिस्तान कंट्री. देन वी हैव सतलज रिवर विच ऑल्सो फ्लोस थ्रू हिमाचल एंड पंजाब एज वेल. तो इस तरीके से इन दोनों के बीच में पहला पार्ट है जिसको कि हम बोलते हैं पंजाब हिमालयस. तो ये जो हिमालयन रेंज है जो कि सतलज और इंदस रिवर के बीच में आता है इसको बोलते हैं पंजाब हिमालयस. दिस पंजाब हिमालय इज अगेन डिवाइडेड इनटू टू पार्ट, एंड वन इज कश्मीर हिमालय एंड अदर वन इज हिमाचल हिमालय. सो देर आर टू पार्ट्स ऑफ पंजाब हिमालय, कश्मीर हिमालय एंड हिमाचल हिमालय. एंड वी मस्ट ऑल्सो नो दैट हिमाचल वॉज इनिशियली द पार्ट ऑफ पंजाब स्टेट. तो पहले पंजाब जो था इट वॉज एक्सटेंडेड टिल हिमाचल, तो वहां से आया ये पंजाब हिमालय. देन वी हैव अनदर टू रिवर्स, सतलज एंड काली. तो सतलज रिवर और काली रिवर के बीच का जो पार्ट है इट इज नोन एज कुमाऊं हिमालय. दिस कुमाऊं हिमालय इज बेसिकली एक्सटेंडेड फ्रॉम उत्तराखंड टिल हिमाचल प्रदेश. तो ये यहाँ पे उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश स्टेट्स के ऊपर पूरा का पूरा फैला हुआ है, हिमाचल प्रदेश एंड उत्तराखंड. मोस्ट ऑफ द पार्ट इज इन उत्तराखंड इटसेल्फ, जहां पे अलग अलग डिस्ट्रिक्ट्स उत्तराखंड की जो भी हैं वो इसको कवर करता है, एंड सम पार्ट टू हिमाचल प्रदेश एज वेल. देन बिटवीन काली एंड तीस्ता रिवर्स वी हैव नेपाल, इट इज नोन एज नेपाल हिमालय. तो ये पूरा का पूरा नेपाल के जो हाइएस्ट पीक्स है, नेपाल के जो अलग अलग एरिया है वहां पे ये फैला हुआ है. देन वी हैव बिटवीन तीस्ता एंड दिहांग रिवर्स, एंड दिस इज नोन एज असम हिमालय. So this is between Kali and Tista, it is Nepal Himalaya, and between Tista and Dihang rivers, it is Assam Himalaya. फिर जो eastern most boundary है इस पूरे Himalayan mountain range की, जो सबसे last में east में boundary है, that is separated by Brahmaputra river. तो Brahmaputra river demarcates it from demarcates its eastern boundary. Now यहाँ पे एक अरुणाचल प्रदेश के अंदर दिहांग जॉर्ज है, दिहांग रिवर है जैसे कि हमने देखा. तो यहाँ पे एक दिहांग जॉर्ज है, और वहीं से ये जो हिमालयन माउंटेन रेंज है इट बेंड्स टुवर्ड्स साउथ. तो जैसा कि हमने देखा इट कीप्स ऑन गोइंग लाइक दिस, एंड देन फाइनली फ्रॉम दिस वेरी प्लेस विच कैन बी ट्रीटेड एज दिहांग जॉर्ज, यहां से ये साउथ की तरफ बेंड होना शुरू हो जाता है. एंड देन दीज आर द इंडियन स्टेट्स ऑफ नागालैंड, मणिपुर एंड मिजोरम, और फिर इस उसके टुवर्ड्स राइट ऑफ इट इट इज म्यांमार. तो वहां से ये साउथ की तरफ जाता है, एंड फाइनली इट मर्जेस विथ द स्टेट बाउंड्रीज ऑफ डिफरेंट नॉर्थ ईस्टर्न इंडियन स्टेट्स. तो ये है दिहांग जॉर्ज, जहां से ये शार्प बेंड एक लेता है साउथ की तरफ और फाइनली ईस्टर्न बाउंड्री ऑफ इंडिया को फॉर्मेट करता है, जहां पे हम देख सकते हैं कि नागालैंड और म्यांमार के बीच में बाउंड्री है, मिजोरम और म्यांमार के बीच में बाउंड्री, एंड सिमिलरली बिटवीन मणिपुर एंड म्यांमार
as well. And along these ranges, वो जो पूरा part है eastern part, वहाँ पे जो hills हैं mountains, उनको हम पूर्वांचल hills या फिर eastern hills and mountain ranges के नाम से जानते हैं. We call them as पूर्वांचल, eastern hills और eastern mountains. जो इनका यहाँ पे composition है, it is mainly of strong sandstones, काफी मजबूत sandstones, जो बालू का पत्थर होता है उससे मिलकर के ये बना हुआ है. साथ ही साथ sedimentary rocks, which is again deposited through silt deposited sediments deposited through different river flowing. ठीक है, तो जो rivers अलग अलग है वो पानी के साथ में sediments को ले जाती है और उनके deposition से ये sedimentary rocks का formation होता है. It is also famous for its dense forest. जैसा कि हमने देखा था, जो हमारी पूरी की पूरी म्यांमार के साथ बाउंड्री है ऑफ द मेनली विद द थ्री इंडियन स्टेट्स और फोर इंडियन स्टेट्स ऑफ अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर एंड मिजोरम, तो वो यहाँ पे हम देख सकते हैं काफी डेंस फॉरेस्ट वहां पे लाई करता है, काफी घने जंगल है. एंड देर आर पैरेलल रेंजेस ऑफ नंबर ऑफ वैलीज. ठीक है, पैरेलल रेंजेस हैं एक के बाद एक के बाद एक. एंड रेंजेस ऑफ माउंटेन्स, स्मॉल हिल्स, इनफैक्ट माउंटेन्स हम उनको नहीं बोलेंगे, दे आर स्मॉल हिल्स with relatively lesser heights, and similarly between the two hills there are valleys and they are running parallelly. So like this they are running parallelly. So these are hills and then valleys, then also hills and valleys. So like this they are running parallelly. And the major hills that are lying in the eastern part of Himalayan ranges are Patkai hills, Naga hills, Manipur hills, Mizo hills. So these are the main hills that are lying in the eastern part of Himalayan mountain ranges. So this was all about the Himalayan mountain ranges. We talked about different part of Himalayan mountain ranges, be it vertically or horizontally, and saw some special features of it. So it is it for this lecture. Thank you.